कोई चाहकर भी इस नाव को पानी के अंदर नहीं गिरा सकता, और ऐसा मैं नहीं बल्कि इस नाव को बनाने वाली कंपनी बोल रही है। और अगर इसे कोई गलती से डुबा भी दे तो उसके ऊपर 50 करोड़ का इनाम है। तो लगाओ कमेंट्स में एड़ी से लेके चोटी तक का दिमाग। और इनको बोला जाता है रेस्क्यू बोट। दरअसल इन बोट का पानी में न डूबने का मेन 2 ही रीजन है। सबसे पहले ये कि ये बोट पूरी तरह से वाटर टाइट होती है, इसमें कहीं से भी पानी नहीं घुस सकता, इसी के कारण ये पानी के ऊपर गोल गोल घूमती रहती है लेकिन डूबती नहीं। और दूसरा रीजन ये है कि इस नाव में सेंटर ग्रेविटी बहुत ही कम होती है, जिसके कारण अगर ये नाव पानी के अंदर पलट भी जाए तो ये तुरंत ही खड़ी हो जाती है।